सुनो जी, 1000 रुपए दे दो, फ्रूट दे के आने मुझे। अरे सुनाई नहीं दे रहा मुझे, इधर से आके बात करो मेरे से। सुनो जी, 5000 दे दो, सूट दे के आने मुझे। एक काम करो, इधर ही आके बात करो। 1000 रुपए दे दो, फ्रूट दे के आने मुझे। तो एक काम करो, मेरी पैंट की जेब में पड़े हुए 1000 रुपए, वहां से जाके निकाल लो, कम से कम मैं भी तो फ्रूट खा लूंगा। no, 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 no.